بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن الله سميع عليم. اور ان خواتین پر جو کہ بوڑھی ہو چکی ہوں، بیٹھ رہنے والی خواتین، اللاتی لا یرجون نکاحن، کہ جو اب نکاح کی امید نہیں رکھتی، تو فلیس علیہن جناحن، ان پر کوئی گناہ نہیں ہے کہ ان یضعن ثیابہن، کہ وہ اپنے جو چادریں ہیں ان کو رکھ دیں، لیکن غیر متبرجات بزینت، اس حال میں کہ وہ اپنی زیب و زینت کو ظاہر کرنے والیاں نہ ہوں. وَأَن يَسْتَعْفِفْنَا، اور اگر وہ احتیاط رکھیں، پاک دامنی اختیار کریں، تو یہ خیر لہن، ان کے لیے بہتر ہی ہے. واللہ سمیع علیم، اور اللہ رب العزت خوب سننے والا اور خوب جاننے والا ہے. لَيْسَ عَلَى الْأَعْمَى حَرَجٌ وَلَا عَلَى الْأَعْرَجِ حَرَجٌ، نہیں ہے اندھے پر کوئی حرج اور نہ ہی لنگڑے پر کوئی حرج. وَلَا عَلَى الْمَرِيضِ حَرَجٌ، اور نہ ہی مریض پر کوئی حرج ہے. وَلَا عَلَى أَنفُسِكُمْ، اور نہ ہی تم پر کوئی حرج ہے. أَن تَأْكُلُوا مِن بُيُوتِكُمْ، یہ اس چیز پر، اس بارے میں کہ تم اپنے گھروں میں سے کھاؤ، اپنے گھروں میں سے کھاؤ. او بیوتی آبائکم، یا اپنے باپ، اپنے آبا و اجداد کے گھروں میں سے کھاؤ. او بیوتی امہاتکم، یا اپنی ماؤں کے گھروں میں سے کھاؤ. او بیوتی اخوانکم، یا اپنے بھائیوں کے گھروں میں سے کھاؤ. او بیوتی اخواتکم، یا اپنی بہنوں کے گھروں میں سے کھاؤ. او بیوتی اعمامکم، یا اپنے چچاؤں کے گھروں سے کھاؤ. او بیوتی عماتکم، یا اپنی پھوپھیوں کے گھروں میں سے کھا لو. او بیوتی اخوالکم، یا اپنے ماموؤں کے گھروں میں سے. او بیوتی خالاتکم، یا اپنی خالاؤں کے گھروں میں سے. او ما ملکتم مفاتیحہ، یا ان گھروں میں سے کہ جن گھروں کی چابیاں تمہارے قبضے میں ہیں. او صدیقکم، یا اپنے دوستوں کے گھروں میں سے کھا لو. تو اس سب کے اندر جو ہے وہ کوئی حرج نہیں ہے، آپس میں ایک دوسرے کے گھر کا جو ہے وہ کھانا کھایا جا سکتا ہے، اور اس کے اندر جو ہے وہ کوئی گناہ یا کوئی ملامت جو ہے وہ نہیں ہے. ماشاءاللہ، آج تو کافی رونق ہے کلاس میں. اچھا جی، تو لَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَأْكُلُوا جَمِيعًا أَوْ أَشْتَاتًا، اور تم پر اس بارے میں بھی گناہ نہیں ہے کہ تم سارے مل کر کھاؤ. أَن تَأْكُلُوا جَمِيعًا أَوْ أَشْتَاتًا، یا یہ کہ جدا جدا کھاؤ. مل کر کھانا کھانا بھی تمہارے لیے درست ہے، اور الگ الگ جدا جدا کھانا کھانا، اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے. فَإِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا، اور جب تم اپنے گھروں میں داخل ہو جاؤ، تو فسلموا علی انفسکم، تو سلام کرو. علی انفسکم ای علی انفس اخوانکم، اپنے بھائیوں پر، اپنے، ان کو انفس کہا گیا ہے، انفسکم یعنی کہ اپنے لوگوں پر سلام کرو. تحیتن، ایسا سلام کہ جو تحیہ ہے، من عند اللہ، اللہ کی جانب سے، اور مبارکتن طیبہ، بابرکت اور پاکیزہ کلمہ ہے جو اللہ نے سکھایا ہے، جس میں جو ہے وہ سلامتی کی دعا ہے. تو جب گھروں میں داخل ہو تو اپنے لوگوں پر جو ہے وہ سلام کیا کرو، گھر میں داخل ہوتے ہی سلام کرنا چاہیے. کذالک یبین اللہ لکم الآیات لعلکم تعقلون، اسی طرح اللہ اپنی آیات کو بیان کرتا ہے وضاحت کے ساتھ تاکہ تم ان کو جو ہے وہ یاد کر لو، سمجھ لو، خوب اچھی طرح سے ان کا جو ہے وہ تم سمجھ لو. پہلے استئذان فی الدخول کا بیان ہوا ہے، اب جو ہے وہ استئذان فی الخروج کا بیان ہے. استئذان فی الخروج یعنی کہ اگر ایمان والے جو ہے وہ نبی کے ساتھ
या किसी बड़े के साथ जो है वो किसी जगह पर इकट्ठे हों किसी इज्तिमाई मामले में, तो वहां से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इजाजत के बगैर खिसकना जो है ये दुरुस्त नहीं है, बल्कि इजाजत लेकर वहां से निकलना चाहिए। तो इन्नमल मुमिनून अल्लजीना, ईमान वाले तो वो हैं कि अल्लजीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिही, वो हैं जो कि अल्लाह पर और अल्लाह के रसूल पर ईमान रखते हैं, मोमिन तो उनको कहते हैं। और वइजा कानू माहू, और जिस वक्त वो होते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, आला अम्रिन जामिइन, किसी ऐसे मामले में कि जो जमा करने वाला है, कोई इज्तिमाई मामला जिसमें सब लोगों की मिलकर जो है वो फैसला करना है या सोच विचार की जरूरत है, तो लम यज़हबू, ये ईमान वाले वहां से जाते नहीं हैं, हत्ता यस्तअज़िनू, यहां तक के वो नबी से इजाजत तलब कर लें। अब देखें यहां पर जो है वो बाहर निकलने के लिए इजाजत की बात है, पहले जितने भी इस्तेज़ान की बात हुई है उसका ताल्लुक घर में दाखिल होने से या किसी जगह पर दाखिल होने से था, यहां पर जो है वो अब खुरूज के इसके लिए इस्तेज़ान की बात है। इन अल्लदीन यस्तअज़िनूना का, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक वो लोग जो आपसे इजाजत तलब करते हैं, उलाइक अल्लदीन युमिनून बिल्लाहि व रसूलिही, ये वो लोग हैं जो अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान रखते हैं। फइस्तअज़नूक लिबअज़ शअनिहिम, तो जब ये आपसे अपने किसी काम के लिए इजाजत तलब करें, तो फ़अज़न लिमन शिअ्त मिनहुम, तो आप इजाजत दे दिया कीजिए उसके लिए जिसके लिए आप चाहें, वस्तगफिरिल्लाह, वस्तगफिर लहुमुल्लाह, और उनके लिए अल्लाह से इस्तिगफार की दुआ किया कीजिए, इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला है मेहरबान है। ला तजअलू दुआ अर रसूल बैनकुम का दुआ इबादिकुम बादा, और तुम मत समझो, इस आयत के अंदर जो है ना वो दो तीन इहतमालात हैं। पहला माना, ला तजअलू दुआ अर रसूल बैनकुम का दुआ इबादिकुम बादा, मत तुम बनाओ नबी को पुकारना आपस में एक दूसरे को पुकारने की मानिंद, जिस तरह तुम आपस में एक दूसरे को बुलाते हो नाम लेके, नबी को इस तरह मत पुकारो। ला तजअलू दुआ अर रसूली, यानी के दुआअकुम अर रसूला, तुम्हारा पुकारना रसूल को इस माना में होगी, उस तरह मत बना लो, तुम्हारा नबी को बुलाना उस तरह मत हो जिस तरह तुम आपस में एक दूसरे को बुलाते हो। समझ आ गया? जी सर, दूसरा माना, ला तजअलू दुआ अर रसूली बैनकुम का दुआ इबादिकुम बादा, मत तुम बनाओ रसूल का तुम में से किसी को बुलाना आपस में एक दूसरे को बुलाने की तरह। जब रसूल तुम्हें किसी काम के लिए बुलाए तो उसको ये मत समझो कि जैसे तुम आपस में एक दूसरे को बुलाते हो, तो बस बात सुन ली तो सुन ली, ना सुनी तो कोई बात नहीं। रसूल अगर तुम्हें बुलाए तो रसूल का बुलाना तुम्हारे आपस में एक दूसरे को बुलाने की मानिंद नहीं है। दूसरे माना की समझ आ गई? जी सर। तीसरा माना, ला तजअलू दुआ अर रसूली बैनकुम का दुआ इबादिकुम बादा, ये पिछली आयत के आखिर में जो कहा कि फ़अज़न लिमन शिअ्त मिनहुम वस्तग़फिर लहुमुल्लाह, कि आप जिसको चाहें इजाजत दे दें और उनके लिए अल्लाह से इस्तिग़फार मग़फ़रत की दुआ करें, तो यहाँ पर कहा ला तजअलू दुआ अर रसूल बैनकुम का दुआ इबादिकुम बादा, रसूल की दुआ को ये मत समझो कि जिस तरह तुम आपस में किसी से एक दूसरे से सवाल करते हो, रसूल की जो दुआ होती है वो मुस्तजाब होती है, वो कबूल होने वाली होती है, उसको आपस के एक दूसरे से कुछ सवाल करने की मानिंद जो है वो मत समझो। समझ आ गई? हाँ, जी सर। तो ला तजअलू दुआ अर रसूली बैनकुम का दुआ इबादिकुम बादा, ज्यादा बेहतर माना यही है जो पहला सबसे पहला माना किया ना, कि रसूल को जो है वो इस तरह मत पुकारो जिस तरह आपस में एक दूसरे को पुकारते हो, क्योंकि मुनाफिकीन ऐसा किया करते थे, लेकिन सहाबा जो है वो कभी भी अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वसलाम को इस तरह नाम से मुखातब नहीं करते थे या मोहम्मद कहकर, बल्कि वो हमेशा अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वसलाम के औसाफ से पुकारते थे, या रसूल अल्लाह, या नबी अल्लाह, इस तरह करके मुखातब करते थे। ये अदब का तकाजा है। तो जिस तरह आपस में हम एक दूसरे को बुलाते हैं, एक दूसरे का नाम से मुखातब करते हैं, इस तरह जो है वो अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वसलाम को मुखातब करना और इस तरह, ये अदब के मुनाफी। तो قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا،
यकीनन अल्लाह जानता है उन लोगों को कि जो खिसक जाते हैं आपकी मजलिस से दूसरों की आड़ लेकर। ये तसल्लुना, तसल्लुल कहते हैं खिसकने को, ऐसे आंख बचा के निकल जाना। तो कद यअलमुल्लाहुल्लदीना, अल्लाह ताला ऐसे लोगों को खूब जानता है जो दूसरों की आड़ लेकर आपकी मजलिस से खिसक जाते हैं। ये मुनाफिकीन जो है वो इस तरह किया करते थे। तो कहा फलयहज़र युखालिफून अन अमरी, बस चाहिए कि डरें वो लोग जो कि नबी के अमर की मुखालफत करते हैं, चाहिए कि वो डरें, चाहिए कि वो खबरदार रहें। अन तुसीबहुम फितनतुन, इस चीज से कि उनको कोई फितना आ ले, औ युसीबहुम अज़ाबुन अलीम, या उनको जो है वो दर्दनाक अजाब जो है वो उनको पहुंच जाए। रसूल के अमर की मुखालफत करने वालों को इस चीज से डरना चाहिए कि उनको रसूल की मुखालफत करने की वजह से कोई फितना या कोई दर्दनाक अजाब जो है वो उनको आ ले। आखिर में तौहीद का इआदा किया, अला इन्ना लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिस समावाति वल अर्ज, खबरदार अल्लाह ही की मिल्कियत है जो कुछ भी आसमानों और जमीन में है। सिर्फ मिल्कियत है या वो जानता भी है? नहीं, वो जानता भी है। कद यालमु मा अंतुम अलैहि, और यकीनन वो जानता है तुम जिस भी हालत में हो, जिस भी अमल पर हो, तुम जिस भी कंडीशन में हो, अल्लाह उसको बखूबी जानता है। अच्छा, तो बस सिर्फ जानता है और मामला खत्म है? नहीं, वयौमा युरजऊना इलैही, तो फिर हमने वापस उसकी तरफ लौट कर भी जाना है। वयौमा युरजऊना इलैही, और जिस दिन वो सब लौटाए जाएंगे अल्लाह की तरफ, तो फयुनब्बिउहुम बिमा अमिलू, तो फिर वो तुम्हारे तमाम आमाल के बारे में, उनके तमाम आमाल के बारे में उनको खबर खबर भी देगा कि तुमने ये किया, तुमने ये किया, तुमने ये किया। वल्लाहु बिकुल्ली शैइन अलीम, और अल्लाह रब्बुल इज्जत हर चीज को जानने वाला है। तो ये आखिरी आयत में तौहीद की कई किस्मों का जो है वो तذکرہ किया, यानी कि तौहीद फित तसरुफ, तौहीद फिल मिल्कियत, अला इन्ना लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्ज, आसमानों और जमीन में जो कुछ है वो अल्लाह की मिल्कियत है, अल्लाह का उसमें तसरुफ है। और शिर्क फिल इल्म का रद्द भी किया, कद यालमु मा अंतुम अलैह, वो जो है वो जानता है जो भी लोग करते हैं उसके इल्म से बाहर नहीं है। फिर जो है वो बास का इस बात किया, माद लौटना अल्लाह की तरफ, या वयौमा युरजऊना इलैही, उसकी तरफ लौटना, इसका भी इस बात हो गया। फयुनब्बिउहुम बिमा अमिलू, और ये हिसाब किताब, यानी कि एक तो ये है कि लौट कर अल्लाह के पास जाना है, और फिर ये कि हिसाब किताब भी होना है। फयुनब्बिउहुम बिमा अमिलू, और वल्लाहु बिकुल्ली शैइन अलीम, ये हिसाब लेना उसके लिए कुछ मुश्किल नहीं है, वो हर चीज को जानने वाला है। तो ये जो है वो सूरत के अख्तिताम पे दोबारा से इआदा किया है, बड़े बड़े जो मकासद हैं कुरान के, बड़े बड़े जो मजामीन हैं उनका इआदा जो है वो किया है, और इसके साथ जो है, इसके साथ ही जो है वो सूरह नूर की तफसीर जो है वो मुकम्मल हो गई है। जी, यहाँ तक वाजे है? शेख ये जो है कि वो खिसक जाते हैं आड़ लेते हुए, इसको जरा डिफाइन कर दें कि आड़ लेते हुए। आड़ लेते हुए इस तरह खिसकते सकते हैं ना कि मजलिस के अंदर बैठे हुए हैं सब लोग, तो एक एक बंदा जो है वो उसने निकलना है चुपके से, तो वो जो दूसरे लोग जो बैठे हुए हैं उनके पीछे होके जो है वो चुपके से निकल जाता है, या दो लोग, दो तीन लोग जो है वो खड़े हैं उनके पीछे से होके वो चुपके से निकल जाता है, इसको कहते हैं आड़ लेकर निकल जाना, खिसक जाना, चुपके से खिसक जाना। ओके शेख, ये बातों के लिहाज से भी इतना नहीं हो सकता? बातों के एतबार से कैसे, जरा बताइए। ये तो आप कह रहे हैं ना कि फिजिकली छुप के निकल जाते हैं, हाँ पर ये जी, कोई बहाने लगा के भी तो हो सकता है ना। कद यअलमुल्लाहु अल्लज़ीना, ये असल में ये जो तसल्लुल का माना होता है ना, ये होता है कि चुपके से निकलना, खिसकना, तो बहाना लगा के जो निकलता है वो तो छुपके तो नहीं निकलता ना, खिसकना तो नहीं उसको कहते। तो ये इस माना में ही है कि फिजिकली जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि इसका ये करीना ये भी है ना कि इससे पहले किन लोगों का तذکرہ किया है, कि वो लोग जब उन्होंने कहीं जाना होता है तो वो क्या करते हैं,
इजाजत लेते हैं। हाँ, तो वो फिजिकली जाने से पहले इजाजत लेते हैं ना। जी, तो ये दो तरह के लोग हैं, एक वो हैं जो इजाजत लेकर जाते हैं और दूसरे वो हैं जो खिसक जाते हैं। खिसक जाते हैं। तो ये फिजिकली जाने की बात ही हो रही है ना। ठीक जी सर। है, तो ये जूम मीटिंग में से भी बगैर बताए लेफ्ट कर जाना, ये भी इसमें शामिल होगा या नहीं? हाँ, जी सर। ये भी इसमें शामिल होगा ना। अगरचे ये रसूल तो यहाँ पर कोई भी नहीं है हम में से, लेकिन यह है कि ये एक मजलिस का अदब है, मजलिस का अदब। और आपको पता है कि मजलिस जिस तरह हिस्सी होती है, इस तरह मानवी भी होती है। मजलिस की एक सूरत तो यह है कि हम सब एक कमरे के अंदर इकट्ठे हैं, ठीक है, जिस तरह फिजिकल क्लास होती है। तो और दूसरा, ये जो हम इस तरह ऑनलाइन पढ़ते हैं, ये भी मजलिस ही के हुक्म में है, मजलिस ही के हुक्म में है। यानी कि कोशिश यही करनी चाहिए कि मजलिस के जो आदाब, फिजिकल मजलिस के जो आदाब हैं, उनका जो है वो ख्याल रखा जाए। खास तौर पे जिन आदाब का ताल्लुक इल्म के साथ हो, उनका, उन आदाब का खास तौर पे ख्याल रखा जाए। क्योंकि देखें, अब हम यहाँ पर जो हम चीजें पढ़ते हैं, मतलब या तो कुरान पढ़ रहे हैं, या हदीस पढ़ रहे हैं, या फिक्र पढ़ रहे हैं, सारे उलूम वो हैं जिनका ताल्लुक शरीयत के साथ है। तो खास तौर पे कुरान और हदीस पढ़ते हुए इनका जो अदब है उसको मलहूज़े खातिर रखा जाए, चाहे बंदा अपने घर से ही क्लास ले रहा हो और चाहे उसका कैमरा जो है वो ऑफ ही हो, लेकिन इल्म का अदब जो है, ये इल्म की ताज़ीम और इल्म की हैबत और इल्म का अदब, ये इंसान के दिल में मौजूद होना चाहिए। समझ आ गई जी? जी सर। इसीलिए इरफान भाई कंबल के अंदर तो नहीं है आप? अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम जी। शेख मैं बैठा तो बेड पर हूं, लेकिन मैंने टांगों पे जरूर रजाई रखी हुई है, देख क्योंकि लें इरफान सर्दी बहुत ज्यादा है। तो आज भाई, मैं ड्यूटी से आया, तो वैसे भी मुझे पास अब भी अगर आप करामाते औलिया के कायल नहीं होंगे तो फिर कब होंगे? नहीं, ये आपने तो बात सोच माननी पड़ेगी सर। माने, अब आप इस बात को मान लें। मैंने आप लोगों को वैसे बताया था कि करामाते औलिया हक हैं, लेकिन मैंने दिखा भी दिया। जी शेख, हम आपको पीर मानते हैं अब। बस अब ये है कि बैत वाला सिलसिला रह गया, शेख बाकी आज जो है। ये आवाज काफी ऊंची उठी है, थोड़ा सा फर्क लग रहा मुझे। हाँ जी, क्या हुआ? आपकी आज आवाज जो सी है ना, वो भी ऊंची ऊंची है। डिवाइस आप कोई यूज कर रहे हैं? नहीं, डिवाइस कोई भी नहीं यूज कर रहा। ठीक है, ऐसे ही फिर चलिए, ज्यादा लग रही है। सूरतुल फुरकान शुरू करते हैं इंशाल्लाह। ये मक्की सूरत है और इसका रब्त जो है वो पिछली सूरत के साथ कई तरह से है। पिछली सूरत के साथ इसका रब्त कई तरह से है। और एक रब तो ये है कि जिस तरह पिछली सूरत के आखिर में कहा ना कि ला तजालू दुआ अर रसूली बैनकुम, तो वहां पर रसूल का तذکرہ किया, तो इस सूरत के इब्तदा में जो है वो रसूल का जिक्र आ जाएगा। तबारक अल्लज़ी नज़ल अल फुरकान अला अब्दिही लियकून लिल आलमीन नदीरा। तो वो जहां पर इस सूरत के खताम पे रसूल का तذکرہ किया, तो यहां पर जो है वो रसूल का जिक्र आ जाएगा। एक तो रब ये है। दूसरा एक रब्त ये भी हो सकता है कि ये जो पिछली सूरत में जिस नूर का तذکرہ हो गया, पिछली सूरत में जिस नूर का जिक्र हो गया कि वो जो नूर इंसान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अता करता है और जिसके बारे में एक बड़ी खूबसूरत मिसाल भी बयान हुई, तो उस नूर के जरिए क्या होगा? उस नूर के जरिए इंसान के पास फुरकान आ जाएगी। फुरकान कि जिसके जरिए इंसान जो है वो सही और गलत में तमीज कर सकेगा, जिसके जरिए इंसान हक और बातिल में फर्क कर सकेगा। ठीक है, तो ये नूर के जरिए इंसान फुरकान जो है वो उसको हासिल होता है, जिसके जरिए फिर वो क्या कर सकता है? फिर वो हक और बातिल में फर्क कर सकता है, उसकी बसीरत को अल्लाह रब्बुल इज्जत मुनव्वर कर देता है, रोशन कर देता है।
और भी कई कई तरह से जो है वो दोनों सूरतों का रब्त है। बहरहाल जो आसान आसान बात है वो मैंने आपके सामने रख दी है। बाकी इस सूरत का जो दावा है वो शिर्क फिल बरकात का और शिर्क की बाकी अकसाम का रद है, मरकजी मजमून और जो इसका दावा है। इसी तरह जो मकासिद अरबा हैं, मकासिद अरबा, ये तذکرہ हुआ था एक दफा जब हमने कुरान मजीद शुरू किया था, उस वक्त मैंने आपको बताया था कि कुरान मजीद के मकासिद अरबा क्या हैं। याद है किसी को मकासिद अरबा? मकासिद अरबा जो कुरान बयान करता है, बड़े मकासिद उसके वो चार हैं: तौहीद, रिसालत और आखरत का इस बात और कुरान की हकानियत। तौहीद, इस बातें रिसालत, इस बातें कुरान, यानी कि कुरान का अल्लाह की किताब होना, और बास बादल मौत, आखरत का इस बात। ठीक है, ये कुरान के चार बड़े मकासिद हैं जिनको कुरान साबित करता है। जी, समझ आ गया? जी सर, तो ये पूरे कुरान मजीद के अंदर आप जगह जगह देखेंगे कि ये बड़े मकासिद जो है वो यानी कि इन्हीं इन्हीं मकासिद का इस बात और मुनकिरीन जो इन मकासिद का इनकार करने वाले हैं उन पर रद्द और उनके शुबहात का जवाब, पूरा कुरान जो है वो इसी इसी मजमून के गिर्द घूमता है। और फिर कहीं पर जो है वो इन मकासिद को मानने वालों की जजा का बयान होगा, उनके लिए दुनिया और आखरत में जो नेमतें हैं उनका बयान होगा। कहीं पर जो है वो इन मकासिद को साबित करने के लिए दलायल दिए जाएंगे, कहीं पर जो है वो इनका इनकार करने वालों के लिए सजाओं का बयान होगा, कहीं पर इनका इनकार करने वालों के शुबहात का जवाब होगा। तो ये मकासिद अरबा इनको कहते हैं कि ये बड़े चार मकासिद हैं। तो इस सूरत के अंदर क्या होगा, इन मकासिद अरबा का इस बात भी होगा और इनका इनकार करने वाले जो हैं उनके लिए जजर भी होगा, और इसी तरह जो मुशरिकीन और मोमिनीन का आपस में कंपैरिजन और तकाबुल भी होगा। तो ये सूरत का बुनियादी दावा और मजमून ये है कि शिर्क फिल बरकात का बिलखसूस और अमूमी तौर पर शिर्क की तमाम अकसाम का रद्द मुख्तलिफ तरह के दलाइल के जरिए, और फिर मकासिद अरबा के इनकार पर जजर होगा और मुशरिकीन और मोमिनीन का तकाबुल होगा। सूरत का खुलासा ये है कि सूरत में चार अबवाब हैं, और पहला बाब जो है वो आयत नंबर 1 से लेकर आयत नंबर 9 तक है, और इसमें सूरत का उनवान जिक्र होगा, उस पर 6 दलाइल अक्लिया पेश होंगे, और फिर जो है वो माबूदाने बातिला जो हैं उनसे 6 चीजों की नफी होगी, और फिर जो है वो इनकारे कुरान पर जजर और इनकारे रसूल पर जजर होगा। ये सूरत के पहले बाब का खुलासा है। पहला बाब आयत नंबर 1 से लेकर आयत नंबर 9 तक है, इसमें सूरत का उनवान जिक्र होगा, उस पर दलाइल अक्लिया पेश होंगे 6 अदद, फिर बातिल माबूदों से जो है वो उनकी उनसे 6 सिफात की नफी होगी, और फिर जो है वो इनकारे कुरान पर और इनकारे रसूल पर जजर होगा। समझ आ गया सबको? चलिए जी सर। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। तबारक अल्लज़ी नज़्ज़ल अल फुरक़ान अला अब्दिही लियकून लिल आलमीन नज़ीरा। तबारक अल्लज़ी, बहुत बाबरकत है वो ज़ात, अल्लज़ी नज़्ज़ल अल फुरक़ान, के वो जात के जिसने नाजिल किया है अलफुरकाना, फुरकान को, अलफुरकान को, या कुरान मजीद के नामों में से एक नाम है अलफुरकान, के ऐसी किताब जो के फर्क कर देने वाली है, हक और बातिल में फर्क कर देती है। बहुत बाबरकत है वो जात के जिसने अलफुरकान को अपने बंदे पर नाजिल किया, आला अब्दी ही, अपने बंदे पर नाजिल किया। तो ये जो तबारका है इसमें सूरत के दावा की तरफ इशारा है कि बरकतों का तमाम तर इख्तियार अल्लाह रब्बुल इज्जत के ही हाथ में है, और
अल्लज़ी नज़्ज़ल अल फुरकाना, और इस कुरान को जो कि बरकात का सबब है, कि जिसको अल्लाह ने जो है वो जिसमें बरकत रखी है, इसको नाजिल करने वाला भी वही है। तो चूंकि वही बाबरकत है, वही है जो कि बरकतों का मालिक है, तो इस बाबरकत किताब को नाजिल करने वाला भी वही है, उसके अलावा कोई और नहीं है। अल्लज़ी नज़्ज़ल अल फुरकाना अला अब्दिही लियकून लिल आलमीन नज़ीरा, ताकि हो जाए ये नबी अल आलमीन नज़ीरा। आलमीन का माना क्या है? जी, आलमीन आलमीन। सर, दोनों जहान। कोई और? तमाम जहान। और कोई? यहां पर आलमीन से मुराद जिन और इंस हैं, जिन और इंसान, ठीक है। तो अल आलमीन, ताकि हो जाए वो जिन्नों और इंसानों के लिए नदीरा, खबरदार करने वाला। तो कुरान का मुखातिब कोई और शेख है? जो जी, क्या कह रहे हैं, पूछें। हम आयत पढ़ते हैं, वमा अरसलना का इल्ला रहमत लिल आलमीन, जी उसमें तो तमाम जहानों के लिए है, लेकिन वहां पर कुछ लोग जो यानी कि हाजर नाजर के ऊपर अकीदा रखते हैं, वो तो कहते हैं कि तमाम जहानों का इसका मतलब ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम जहानों में एट ए टाइम जोन से वो हाजिर है। अच्छा, तो इसका ये इससे थोड़ी क्या सी ताल्लुक है, मौजूद अल्लाह से आलमीन के साथ क्या ताल्लुक है इसका? वैसे मेरे जहन में आ गए तो मैं पूछना चाह रहा था। चलें, वो जब हम इस आयत पर पहुंचेंगे ना इंशाल्लाह, फिर आपको बताएंगे, ठीक है। तो जी शायद ठीक है। यहाँ पर सिर्फ ये बताना मकसूद है कि आलमीन का इतलाक जो है वो बाज दफा जिन्नों और इंसानों पर होता है सिर्फ, क्योंकि अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वसलाम जो मबऊस हुए हैं खबरदार करने के लिए, वो मतलब ये जितनी दूसरी मखलूकात हैं, दरख्त हैं, पहाड़ हैं, क्या इन सब के लिए भी, इन सबको भी खबरदार करने के लिए मबऊस हुए हैं? क्या कुरान इनको भी मुखातब करता है? नहीं सर, हाँ, तो नहीं फिर सर, लियकून लिलआलमीना नदीरा, ताकि वो जिन्नात और इंसानों को, दुनिया वालों को जो है वो, ताकि वो खबरदार कर दें, डरा दें। अल्लज़ी लहू मुल्कु समावाति वल अर्द, तो ये दूसरी दलील है। पहली दलील ये है कि अल्लज़ी नज़्ज़ल अल फुरकान, फुरकान को उसने नाजिल किया है जो बाबरकत किताब है, तो वही बरकतों का मालिक है। दूसरी दलील ये है कि अल्लज़ी लहू मुल्कु समावाति वल अर्द, ये वही जात है कि जिसके जिसके लिए आसमानों और जमीन की बादशाहत खास है। मुल्कु समावाति वल अर्द खासतुन लहू, उसी के लिए खास है, आसमानों और जमीनों की बादशाहत उसी के लिए खास है। वलम यत्तखिज वलदन, ये तीसरी सलबी दलील है कि, और उसने कोई किसी को भी अपना बेटा नहीं बनाया है, ना उसने कोई बेटा जना है कि वो इसकी सिफात में इसके साथ शरीक हो, या इसके मामलात में इसके साथ शरीक हो, नहीं, ऐसा भी नहीं है। वलम यत्तखिज वलदन, उसका कोई अदना शरीक भी उसके साथ नहीं है। वलम यकुल्लहु शरीकुन फिल मुल्की, और ना ही उसकी बादशाहत में कोई उसका बराबर का पार्टनर है। व खलका कुल्ला शैइन, और उसी ने तमाम चीजों को तखलीक किया है। फकद्दरहु तकदीरा, और अपनी हर खल्क और अपनी हर मखलूक को एक अंदाजे के मुताबिक जो है वो ठहरा दिया है, एक मुनासिब अंदाजे के मुताबिक उसको जो है वो ठहरा दिया है। तो अल्लज़ी लहू मुल्कु समावाति वल अर्द, वही अल्लाह है जो कि आसमानों और जमीन की बादशाहत भी उसके लिए खास है, और उसका कोई औलाद भी नहीं है कि वो उसके बाद सिफात में उसकी शरीक हो, और उसकी बादशाहत में कोई उसका बराबर का पार्टनर भी नहीं है, और तमाम चीजों का खालिक वही है, और हर चीज का अंदाजा भी उसी ने मुकर्रर किया है। तो ये सब करने वाला अल्लाह है। तो माना यह है कि फिर बरकात का मालिक और नफा और नुकसान का मालिक भी वही है, इबादत का मुस्तहिक भी वही है। लेकिन लेकिन फिर भी मुशरिकीन क्या करते हैं? वईद,
वत्तखदू मिन दूनी आलिहतन, फिर भी बना लिए हैं अल्लाह को छोड़कर इन मुशरिकों ने आलिहतन, ऐसे माबूद के ला यखलुकूना शैया, उन्होंने कुछ भी पैदा नहीं किया है। ऐसे ऐसी जवात को अपना माबूद बना लिया है कि जिन्होंने कुछ भी पैदा नहीं किया है। वहुम युखलकून, और वो खुद पैदा किए गए हैं, खालिक नहीं है मखलूक है। जी हमाद भाई, सर ये खलक का कुल शाहीन ये पांचवी दलील होगी और फकत दा रहो तकदीर छठी दलील होगी। हाँ जी, ये छठी छठी दलील के एक है कि उसने हर चीज को तख्लीक किया है, मगर उन उसकी तख्लीक के बाद उनमें कमी और ज्यादती और उनके निजाम का जो है वो उसकी जो तरतीब है ये शायद किसी और के इख्तियार में है। नहीं, तख्लीक भी उसने किया है, फिर उनके अंदाजों को मुकर्रर भी उसने किया है। ठीक है, फकद्दरहू तकदीरा, अपनी तमाम मखलूकात का अंदाजा और उनका जो एक हिसाब किताब है उसको भी उसी ने मुकर्रर किया है। अब इसके जवाब में, बावजूद इसके के होना तो ये चाहिए था कि ऐसी जात की इबादत करते, लेकिन मुशरिकीन ने क्या किया है, वत्तखदू मिन दूनी आलिहतन, उन्होंने ऐसी जवात को अपना माबूद बना लिया है कि अब उनकी सिफात जिक्र होंगी, छह सलबी सिफात, माबूदाने बातिला की छह सलबी सिफात, छह सिफात जिक्र होंगी, उनमें से एक जो है वो मुस्बत है और पांच जो है वो मनफी है। नहीं, बल्कि छह की छह ही सलबी सिफात हैं। वत्तखदू मिन दूनिही आलिहतन, सल्ब समझते हैं ना आप, यानी कि निगेट करना किसी चीज को, मनफी सिफात। वत्तखदू मिन दूनिही आलिहतन, मुशरिकीन ने बना लिया है अल्लाह के अलावा को माबूद, ऐसे माबूद के ला यखलुकूना शैया, उन्होंने कुछ भी तख्लीक नहीं किया, बल्कि वहुम युखलकून, बल्कि वो खुद पैदा किए गए हैं, खुद मखलूक हैं और खालिक किसी भी चीज के नहीं है, ना खालिक हैं और ना ही वला यमलिकून लि अनफुसिहिम दर्रं वला नफा, ना ही वो नुकसान के मालिक हैं, वला नफा ना ही फायदे के मालिक हैं, वला यमलिकून मौतन ना ही मौत के मालिक हैं, वला हयातन ना ही जिंदगी के मालिक हैं, वला नुशूरा ना ही दोबारा उठाए जाने के मालिक, खालिक भी किसी चीज के नहीं बल्कि खुद मखलूक हैं, फिर मालिक भी किसी चीज के नहीं बल्कि खुद ममलूक हैं, ना नफे पर कादिर हैं, ना नुकसान पर कादिर हैं, ना जिंदगी पर कादिर हैं, ना मौत पर कादिर हैं, ना ही दोबारा उठाए जाने पर कादिर हैं, ये सब सिफात इनसे नफी हैं, और मुशरिकीन ने अल्लाह को छोड़कर इनको माबूद बना लिया है, हालांकि अल्लाह वो है कि अल्लज़ी लहू मुल्कु समावाती वल अर्ज़, आसमानो जमीन की बादशाहत भी उसके पास है, वलम यत्तखिज वलदन, उसका कोई अदना शरीक भी नहीं है, वलम यकुन लहू शरीकुन फिल मुल्की, कोई बादशाहत में बराबर का शरीक भी नहीं है, व खलक कुल्ला शैइन, हर चीज को पैदा भी उसने किया है, फकद्दरहू तकदीरा, और हर चीज के अंदाजे को भी उन्होंने मुकर्रर किया है। तो बताइए फिर ये शिर्क जो है ये कितना बड़ा जुल्म है, किसको छोड़कर, तो किसके लिए जो अपनी जो अपनी अबूदियत है इंसान, किससे लेकर तो किसको वो हक जो है वो दे रहा है, खालिक से लेकर मखलूक को दे रहा है, तो इसलिए शिर्क को जो है वो जुल्मे अजीम कहते हैं, कि यानी कि एक बंदे के नजदीक अगर खालिक और मखलूक अगर बराबर हो गए हैं तो फिर ये शख्स जो है ये किसी रियायत का मुस्तहिक नहीं है। अच्छा, बाज दफा ये होता है कि मुसलमान होने की हैसियत से ये तो हम सबको पता होता है कि शिर्क जो है ना वो बहुत बड़ा जुर्म है और शिर्क जो है वो कभी माफ नहीं होगा, लेकिन शिर्क बहुत बड़ा जुर्म क्यों है, शिर्क की कबाहत और शिर्क बहुत बड़ा जुल्म क्यों है, इस बात को अक्सर लोग नहीं समझते हो। तो जब इंसान खालिक और मखलूक को बराबर कर दे, या वो हक जो कि खालिक को देना था वो खालिक के बजाय मखलूक को देने लग दे, तो वाकई ये इतना बड़ा जुल्म है कि इससे बड़ा कोई जुल्म नहीं हो सकता। मिसाल के तौर पे, अगर आपके पास कुछ रकम है, कुछ पैसे हैं जो कि आपके एक भाई का हक है, और आप वो हक उसके बजाय किसी दूसरे भाई को दे दें, तो लोग कहेंगे ये जुल्म है। जुल्म क्यों है? क्योंकि हक इसका था और दे उसको दिया है। अब यहां पर आपने मखलूक का हक उस जैसी मखलूक को दिया है, तो लोग इसको भी जुल्म करार देते हैं।
तो जब खालिक का हक जो है वो मखलूक को दिया जाए तो ये तो बहुत ही बड़ा जुल्म है, यानी कि वो इंसान की आजजी और इनके सारी और सबसे बढ़कर इंसान की वफादारी के जो वो जात डिजर्व करती है जिसने इसको पैदा किया है, जिसके इस पर एहसानात हैं, जिसने इसको अदम से वजूद बख्शा है, जिसने इसकी जो है वो हर हर जरूरत का ख्याल रखा है, जो हर वक्त जो है वो इसको नवाज रही है, जिसकी इनायात और मेहरबानियां हर लम्हे इसके ऊपर हो रही हैं, अब उस जात का हक जब उससे लेकर किसी हकीर सी मखलूक को दे दिया जाए तो ये जो है वो फिर एक ऐसा जुर्म है जो कि मुआफ नहीं होता और ना ही होना चाहिए। समझ आ गई बात? जी सर, अब इनकारे कुरान पर जजर है। वकाल लजीना कफरू, वो लोग जिन्होंने कुफर किया वो कहते हैं इन हाजा, नहीं है ये कुरान मगर इल्ला इफ्कुन, मगर एक झूठ है कि इफ्तराहू, कि जिसको घड़ लिया है इस शख्स ने यानी कि मोहम्मद ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और व आनहु अलैहि कौमुन आखरून, और इस पर इसको गढ़ने पर इसकी और लोगों ने मुआवनत और ताउन किया है। फकत जाऊ जुल्मम वजूरा, यकीनन ये लोग आए हैं जुल्म का इन्होंने इर्तिकाब किया है और बहुत बड़े झूठ का इर्तिकाब किया है। अब इस आयत के अंदर इन्होंने तीन इल्जामात लगाए हैं। पहला इल्जाम ये कि ये कुरान नहीं है मगर इफ्क, झूठ है। दूसरा ये कि इफ्तराहू, इस नबी ने इसको खुद से घड़ लिया है। और या फिर ये कि वआनहु अलैहि कौमुन आखरून, कि इसकी बाज दूसरे लोगों ने इसकी मदद की है इस कुरान को घड़ने पर, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उस पर रद्द किया। फकत जाऊ जुल्म वजूरा, इन्होंने बड़े जुल्म का इर्तिकाब किया है और बहुत बड़ा झूठ जो है वो बोला है। وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا, वो लोग जिन्होंने कुफर किया वो ये कहते हैं कि नहीं है ये कुरान मगर एक झूठ जिसको इसने घड़ लिया है अपनी तरफ से, या फिर इसकी मदद की है और कुछ लोगों ने, तो यकीनन ये लोग, इन लोगों ने जुल्म किया है और बहुत झूठ बोला है। ये इस तरह ये लोग क्या बड़े जुल्म और खुले झूठ पर उतर चुके हैं। तो वकालू, और ये कहते हैं कि असातीरुल अव्वलीन, कुरान के बारे में कहते हैं कि ये क्या है, पिछले लोगों की लिखी हुई कहानियां हैं, कि इक्तबाहा, कि जिनको इस शख्स ने लिखवा लिया है यानी कि मोहम्मद ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये पिछले लोगों के कोई अफसाने और किस्से कहानियां हैं जिनको किसी से लिखवा लिया है। फहिया तुमला अलैहि बुकरतम व असीला, बस ये कहानियां सुबह शाम इसके सामने पढ़कर सुनाई जाती हैं। तो ये इनकारे कुरान पर जजर है। और उसका जवाब ये है कि कुल, आप कह दीजिए कि अनजलहुल्लदी, ये ऐसा नहीं है जो तुम कह रहे हो, बल्कि इसको तो नाजिल किया है अल्लदी यालमु सिर्र फिस्समावाति वल अर्दी, उस जात ने कि जो जानती है आसमानों और जमीन में राज भी, हर भेद को जो है वो आसमानों और जमीन में वो जानती है। इन्नहु काना गफूर रहीमा, और वो जो जात है वो बख्शने वाली और मेहरबान भी है। ये अपनी तरफ से नहीं घड़ लिया, ना ही किसी और के ताबुन से ये कुरान बनाया है, बल्कि इसको अल्लाह ने नाजिल किया। ठीक है, तो ये दलील वही है। अब इनकारे रसूल, इनकारे कुरान के बाद इनकारे रसूल का तस्करा और उस पर जजर। वकालू, और वो कहते हैं माली हादर रसूली, इस रसूल को क्या, ये कैसा रसूल है कि याकुलु ताम व यमशी फिल अस्वाक, खाना भी खाता है और बाजारों में भी चलता फिरता है। तो ये इनके एतराजात हैं नबुवत पर कि ये कैसा नबी है जो कि खाना भी खाता है और बाजारों में भी चलता फिरता है, ये कैसा नबी है, मतलब नबी ऐसा होना चाहिए जो कि ना खाना खाता हो ना बाजारों में चलता फिरता हो। लौला उन्जिला इलैहि मलकुन, इस पर कोई फरिश्ता क्यों नहीं नाजिल होता, फयकूना माहू नदीरा, कि वो इसके साथ मिलकर जो है वो खबरदार करता लोगों को, औ युल्का इलैहि कंजुन, या इस पर कोई जो खजाना क्यों नहीं इस पर नाजिल होता, औ तकूनु लहू जन्नतुन याकुलु मिन्हा, या इसके पास कोई बाग होता जिसमें से ये खाता पीता। मतलब ये है कि
जो दुनिया परस्त किस्म के लोग होते हैं, मुशरिकीन खास तौर पे, वो अंबिया को भी सियासी लीडर समझते हैं, कि यानी कि अंबिया का काम ये है कि उनके पास जो है वो बहुत ज्यादा मालो दौलत होना चाहिए, और वो जो है वो लोगों की जो है वो वेलफेयर के और फलाह के काम जो है वो करें, वो हमारी नालियां पक्की कराएं, और हमारे जो है वो इस तरह के मसाइल, अंबिया का ये काम है ही नहीं। तो अंबिया से इस तरह के तकाजे करना कि भाई तुम तो जो है वो, तुम्हारे पास जो है वो कोई बहुत बड़ा खजाना नहीं है, या तुम्हारे साथ कोई बागात नहीं है, ये उन मुशरिकीन की अपनी दुनिया परस्त ज़हनियत की वजह से ये एतराजात वो करते हैं। दूसरा वो ये कहते हैं कि रसूल ऐसा होना चाहिए कि जो गैर इंसानी खसाइस जिसके अंदर हो, तो ये एतराज भी दुरुस्त नहीं है, इसका तस्करा पीछे गुजरा है। तो वकालू वो कहते हैं माली हादर रसूली, इस रसूल को क्या है, ये कैसा रसूल है कि याकुलु तामा खाना खाता है, वयमशी फिल अस्वाक और बाजारों में चलता फिरता है, लौला उन्जिला इलैहि मलकुन, इस पर कोई फरिश्ता क्यों नहीं नाजिल होता, फयकून माहू नदीरा, और वो इसके साथ जो है वो लोगों को खबरदार करता, औ युल्का इलैहि कंजुन, या इस पर कोई खजाना क्यों नहीं इस पर नाजिल होता, औ तकून लहू जन्नत याकुलु मिनहा, या इसके लिए कोई बाग हो कि जिससे ये खाए पिए, वकाल ज़ालिमूना, और ये जालिम लोग कहते हैं इन तत्तबिउना, तुम तो नहीं इत्तिबा करते पैरवी करते, इल्ला रजुलम मसहूरा, मगर एक मजनून शख्स की, एक ऐसे शख्स की जो कि जादू जदा है। तो इनकारे कुरान के बाद इनकारे रसूल पर जजर है। तो उन्जुर कैफ ज़रबू लकल अमसाल, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जरा देखिए कि ये आपके लिए कैसी बुरी बुरी मिसालें आपके लिए ये बयान करते हैं। तो लिहाजा फजल्लू, ये ऐसे भटके हैं कि फला यस्तदीउन सबीलन इलल हिदायती, अब ये हिदायत का जो है वो रास्ता भी ये लोग जो है वो नहीं पा सकते। तो ये उनके पहले इनकार कुरान का जिक्र हुआ, फिर उनके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इनकार और रिसालत का इनकार करने का तذکرہ हुआ, कि वो जो है वो इनकारे कुरान भी करते हैं और इनकारे रिसालत भी करते हैं, और दोनों एक दूसरे को जो है वो दोनों इनकार लाजिम व मलजूम है। कुरान का इनकार दरअसल रिसालत के इनकार की वजह से होता है, और जब रिसालत का इनकार कर दिया तो जाहिर है कि फिर कुरान की के वही होने का इनकार भी जो है वो हो गया। तो ये तो पहले बाब यहाँ पर खत्म हुआ है, इससे अगले बाब के अंदर जो है वो नहीं बल्कि एक आयत है अभी आगे। तबारक अल्लज़ी इंशा जअल लक खैरम मिन ज़ालिका जन्नातिन तजरी मिन तहतिहा अल-अनहारु व यजअल लक कुसूरा, बड़ी शान है, बहुत बाबरकत है वो जात के, अल्लज़ी इंशा, कि अगर वो जात चाहते चाहे तो जाल का खैरम मिन जालिक, तो आपको इन तमाम चीजों से बेहतर चीजें जो है वो अता कर दे, और वो क्या है, जन्नात इन तजरी मिन तहतिहल अनहार, ऐसे बहुत से बागात दे दे कि जिनके नीचे नहरें बहती हों, वो यजअल का कुसूरा, और आपके लिए जो है बहुत से महल्लात जो है वो आपको उनका मालिक बना दे। यानी कि ये एतराजात जो लोग कर रहे हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत बहुत ही बाबरकत है, वो अगर चाहे तो आपको इनके इन एतराजात से भी बढ़ाकर जो है वो दुनियावी साजो सामान दे दे। लेकिन असल में बात जो है वो ये है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस तरीके से फरमाइशी मोजजात दिखाना अल्लाह रब्बुल इज्जत का तरीका नहीं है, कि जब भी मुखालिफीन किसी मोजे का तकाजा करें तो अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है वो उस मोजे को दिखा दे, और अगर फरमाइशी मोजा दिखाया जाए तो फिर उस कौम को बिल्कुल भी मोहलत नहीं मिलती, फिर फरमाइशी मोजा जिस तरह पिछली कौमों ने तरह तरह के मोजजात अम्बिया से तलब किए, और जब अम्बिया ने वो मोजात जो है वो दिखाए, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनको अता किए मोजात, तो फिर ईमान ना लाने के ऊपर बिल्कुल भी कोई गुंजाइश और मोहलत वो नसीब नहीं होती। तो बल कज़्ज़बू बिस्साअति व अअतदना लिमन कज़्ज़बा बिस्साअति सईरा, ये यहाँ से इंशाल्लाह कल पढ़ेंगे आगे जो है वो। पहले जो है वो तौहीद का इनकार पर जो है वो जजर था, फिर
फिर कुरान के इनकार पर जजर था, फिर रिसालत के इनकार पर जजर था, यहाँ पर जो है वो आखरत के इनकार पर जजर है। तो मुनकरीन कियामत के लिए वो लोग जो कि बास बादल मौत का इनकार करते हैं, इंशाल्लाह यहाँ से कल शुरू करेंगे।